इस दादी के पास एक बकरी होती है। दादी बकरी को खूब घास खिलाती थी, लेकिन बकरी दूध नहीं देती, तो दादी बकरी को दूध देने वाली दवा खिला देती है। फिर एक दिन बकरी बहुत सारा दूध देती है। अब दादी के घर दूध ही दूध हो जाता है और दादी दूध को ट्रक में भरकर बाजार में बेचने ले जाती है। फिर दादी का दूध बिक जाता है और दादी बहुत अमीर हो जाती है, लेकिन यहाँ बकरी दूध अभी भी दे रही होती है। तो दादी परेशान होकर बकरी को दूध न देने वाली दवा पिला देती है। फिर बकरी बहुत रोने लगती है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।